प्रवासी पक्षियों का आशियाना हजारीबाग का यह छड़वा डैम है, जहां लाखों की संख्या में हर साल मंगोलिया से, तिब्बत से और साइबेरिया से पक्षी आते हैं। जब वहां बर्फ जम जाता है तो पक्षी यहां पर आते हैं। जब पक्षी यहां आते हैं और 3 महीने रहते हैं। नवंबर में पक्षी आने लगते हैं, तो नवंबर में आते हैं, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी में धीरे धीरे जाने लगते हैं। अब इनको जाने का समय हो गया है, प्रवासी पक्षियों का जाने का समय आ गया है। तो यहाँ जो 4 महीने ये लोग रहते हैं लगभग, तो उसमें ये लोग भोजन की तलाश में आते हैं और वंश वृद्धि भी होती है यहाँ पर, यानी फीडिंग और ब्रीडिंग दोनों के लिए ये पक्षी उधर से विदेश से यहाँ आते हैं। लेकिन कुछ लोग यहाँ शिकार भी करते हैं, लेकिन स्थानीय लोग अब जागरूक हुए हैं, किसी को शिकार नहीं करने दिया जाता, बल्कि जो अनाज में दवा मिलाकर देते थे उनको भी पकड़ा जा रहा है, उनको भी लोग ग्रामीण पीटते हैं ताकि भय से वो लोग इन पक्षियों का शिकार नहीं करें। और इन पक्षियों का यह जो आशियाना है यह बहुत अच्छा चले और लोग देखने के लिए आए। लेकिन इस पर सरकार का ध्यान नहीं है। सरकार का और जो जिला प्रशासन है उसका ध्यान अगर हो तो पक्षियों का यह जो आशियाना है यहाँ छड़वा डैम, यह बहुत खूबसूरत होगा। लोग सैलानी और यहाँ पर्यावरणविद आएंगे और अच्छा आशियाना बन पाएगा। तो आइए आपको इन पक्षी विहार के आशियाने में लिए चलते हैं, ताकि आप इन पक्षियों का दीदार कर सकें कि कैसे ये पक्षी आते हैं, रहते हैं, कितनी संख्या में रहते हैं। ये देख रहे हैं पीछे जो छड़वा डैम है, यहाँ पे हर एक साल विदेशी पक्षी कई प्रजाति के यहाँ आते हैं। लेकिन इन लोगों को कुछ लोग नुकसान पहुंचाकर अपना भोजन बनाने का प्रयास करते हैं। जैसे कुछ लोग आते हैं बंदूक से शिकार करते हैं, लेकिन अब थोड़ा सा लोग एक्टिव हुए हैं, तो बंदूक वाले लोग तो कम आते हैं। लेकिन गांव के आसपास के कुछ लोग जो धान गेहूं में जहर मिलाकर किनारा पे डाल देते हैं, ताकि उन लोग किनारा में आए, चरते उड़ते हैं, खाना वाना खाते हैं तो बेहोश हो जाते हैं, तो फिर मर जाते हैं। उससे ज़्यादा नुकसान होता है इन पक्षियों को। लेकिन हम लोग बराबर नज़र रखते हैं कि अगर वैसा कोई करता हुआ पकड़ता है तो हम लोग जिला प्रशासन को खबर करते हैं, ताकि इस सब को जो विदेशी मेहमान पक्षी हैं उनको नुकसान कम पहुँचे। कितने की संख्या में आते हैं पक्षी लोग? यहाँ पे हर एक साल लगभग लाखों की संख्या में पक्षी आते हैं और कई प्रजाति के पक्षी आते हैं।
हजारीबाग जिला पक्षी विहार के रूप में जाना जाने लगा है। यहाँ प्रवासी पक्षी 4 महीने के लिए लगभग 2 लाख की संख्या में आते हैं और विभिन्न डैम में जैसे छड़वा डैम, गोंदा डैम, तिलैया डैम, कोनार डैम में ये 15 से 16 प्रकार के जो पक्षी हैं, स्पेसीज जो है 15-16 प्रकार के यहाँ इन डैमों में आते हैं और 4 महीने तक ये सारे डैम गुलजार रहते हैं। लेकिन सरकार की तरफ से ऐसा कोई काम नहीं किया गया है ताकि सैलानी इनको देख सके, इनका लुत्फ उठा सके, इन पक्षियों को पक्षी विहार का आनंद उठा सके। स्थिति है यहाँ तो हर साल आता है यहाँ पर पक्षी और हमको लगता है कि 1 लाख के आसपास आता होगा, लाख से कम तो नहीं रहता होगा जो अंदाज हमको है यहाँ लोग बोलते हैं। और पहले तो लोग शिकार करते थे, बंदूक लेके आते थे तो थोड़ा कम उतरता था, कभी आया फिर कभी भाग जाता था। अब आने लगा, शिकार बंद हो गया, गाँव वाला लोग का भी प्रेशर, बंदूक लेके किसी को आने नहीं देता है। अब आराम से ये लोग आता है, बहुत देर रहता है, दिन भर रहता है यहाँ पे और कोई मारता भी नहीं है। अब इस कारण से नहीं मारता है, गांव वाला का प्रेशर भी है। या सरकार कुछ व्यवस्था कर रही है कि यहाँ पक्षी देखने के लिए भी लोग आ सके? नहीं, सरकार कहीं व्यवस्था नहीं कर रही कुछ की पक्षी देखने आए, जबकि यहाँ लाख के संख्या में भी आता है, फिर भी नहीं कोई। कितना तरह का पक्षी आता है? सबको तो नहीं पहचानते हम लोग। साइबेरियन डक कह करके देखने आते हैं, इसका आवाज से हम लोग जानते हैं कि हाँ आ गया और पहचानते नहीं है। लेकिन हमको लगता है कि बहुत ही टाइप का देखने से ही लगता है, नाम तो नहीं जानते, अलग अलग किस्म का रहता है पक्षी सब। हाँ, यहाँ पे पक्षी विहार बनाने की बात कर रही है, आप लोगों ने सर्वे भी किया है, क्या कुछ है मामला यहाँ? छड़वा डैम में कितने तरह के पक्षी आते हैं? छड़वा डैम में माइग्रेटरी बर्ड यानी प्रवासी पक्षी वो लगभग 12 से 14 प्रजाति के पहुंचते हैं यहाँ पे और इनकी संख्या कई हजार में है। लगभग कभी तो 50,000 से ऊपर भी पहुंचा है, 40,000 50,000 की संख्या में पहुंच जाता है। और इसको अगर आईबीएस साइट घोषित कर दिया जाए तो आईबीएस साइट मतलब इम्पोर्टेंट बर्ड एरिया, तो ये जो छड़वा डैम है यहाँ के जो पक्षी की विविधता है वो उससे पूरे दुनिया के लोग जान पाएंगे और पक्षी बर्ड वाचर आएंगे और सरकार का भी ध्यान इसके ऊपर जाएगा, इसकी एडवोकेसी शुरू हो जाएगी। कहाँ से पक्षी आते हैं यहाँ पे और कितने दिनों तक यहाँ रहते हैं? यहाँ पे नवंबर से दिसंबर के महीने में पक्षी तिब्बत क्षेत्र, लद्दाख क्षेत्र, मंगोलिया से भी पक्षी यहाँ पहुँचते हैं और वो दिसंबर से लेके फरवरी लास्ट तक यहाँ रहते हैं। मार्च में वो फिर यहाँ से निकल जाते हैं। क्या कुछ शिकार होने की बात भी होती है कि लोग शिकार करते हैं? क्या पक्षी आते हैं यहाँ पर, क्या होता है? उनकी संख्या घट कर जाती है या बढ़ कर जाती है? कुछ शिकार की सूचना आती है, वो डैम में तो कम, डैम चूंकि रोड के ऊपर किनारे है तो डैम में तो नहीं आ पाते हैं, लेकिन ये जो सुबह और शाम को धान के खेतों में बैठते हैं, कटे हुए धान के खेतों में, उसमें कुछ दवाई मिला हुआ, इनका भोजन में दवाई मिला के कुछ डाल देते हैं जिससे ये पक्षी खा के मर जाते हैं और मौत के शिकार होते हैं। इस तरह से शिकार किया जाता है। आप लोग इस बात की सूचना कुछ पर्यावरण के जो वन विभाग के लोग हैं या जो प्रशासनिक लोग हैं उनको देते हैं क्या? हाँ, ऐसे सूचना देते हैं और अगर उनको सूचना मिलती है तो कभी कार्रवाई तो बहुत कम होती है, लेकिन कभी कभार वो लोग भी आते हैं
और हालांकि हजारीबाग में ऐसा ऊपर कार्रवाई के नाम पे ऐसा कुछ नहीं हुआ है, लेकिन उन लोगों को क्या कि वाटर रिजर्वायर में आने से, घूमने से ही लोगों पे असर पड़ता है और शिकार नहीं हो पाता।